ये है जेब्रॉनिक्स का पावरफुल बास। इसका चेक करेंगे आज, इसका बास कितना है। हाई बास चेक करेंगे। ओहो हेलो एवरीवन, तो ये है एक जेब्रॉनिक्स का आया है TWDS जो कि D85 है, बीट से बास लवर। तो देख सकते हैं ये इस वक्त अभी मैं यहाँ पे मैं ऑन करूँगा। ये पूरा देखिए मेटालिक आता है। ये इसका बास बड़ा पावरफुल है। इसका देखिए बास बड़ा पावरफुल है और पूरी एक क्या फ्रेम क्वालिटी के साथ इसको मैं गले में भी पहन सकता हूँ। देखिए ढोलक जैसा हो गया और कितना पावरफुल बास है। इसमें फीचर्स ये हैं, इसको क्लिक करेंगे लाइट जल जाती है, RGB एक इधर जल जाती है। जो लोग ढूंढ रहे हैं 2500 में 3000 के अंदर एक भाई बास पावरफुल स्पीकर जो कि अपने कमरे अपने मोहल्ले को हिला के धर दे और 12 घंटे का बैटरी बैक, उसको चला के दिखाते हैं। यहां मैंने ऑन किया है इसको, उसका पहले साउंड चेक कर लेते हैं, बाद में कोई बात होगी। YouTube पे जाएंगे पहले हम लोग। बता दो कोई तो बजा दो। हाई बास JBL, बैटरी लाइफ भी काफी ज्यादा सेफ होती है। तो ये ओवर देखिए तेरी चढ़ती जवानी मेरा पारा गोरी कर फाल के हटेगा कोई पारा गोरी। चंडीगढ़ सीज करे हरियाणे वाले टेडी हाथ तो ये देखिए बेस, देखिए इसका बेस बड़ा पावरफुल है, बहुत हाई बेस है इसमें। मुझे तुम बता दो कोई तो ढूंढ रहे हैं आप अगर अच्छा स्पीकर तो आपको मिल सकता है हाई बास। इसमें डबल रेडिएटर लगे हैं और ये 30 वॉट का स्पीकर है, 12 वॉट का जेब्रॉनिक्स की ब्रांडिंग है। उसमें मल्टीफंक्शन लाइटिंग है। यहाँ भी आपको DI लाइट मिलती है, यहाँ भी आपको लाइट मिलती है और यहाँ से लाइट आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो देखिए क्या मजा है स्पीकर में। मुझे बास लवर है तो उनके लिए पैकेट फुल होगा, एक पावरफुल बास देता है। देखिए इसके राइडर बहुत ही पावरफुल है, इसकी रेटिंग अब तक 5.8 है। जो लोग ढूंढ रहे हैं एक बहुत बढ़िया बजट स्पीकर तो उनके लिए बेस्ट होगा। देरी की याद की, इसको आखिरी में फिर से चलाऊंगा। और ये देखिए स्पीकर, यहाँ पर हम लोग एक बास का करेंगे स्पीकर। अरे सर इसको तो कैसा लगा आपको ये हाई पावर बास? वीडियो अच्छी लगी हो शेयर करिए और लवर्स के लिए जो साउंड ढूंढ रहे हैं, एक जेब्रॉनिक्स ब्रांड, 1 साल की वारंटी, रिप्लेसमेंट वारंटी, तो मजा आ जाएगा। स्टे ट्यून्ड एंड स्टे वॉच। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, इस वीडियो में नजर डालिएगा। स्टे ट्यून्ड, स्टे वॉच।